हे एवरीवन, माय नेम इज ध्रुव और आज हम अनबॉक्सिंग एंड रिव्यू करने वाले बोट इमोर्टल 200 गेमिंग हेडफोन का। यहाँ पे इमोर्टल का मीनिंग है जिसको कोई मान नहीं सकता, अमर रहना। सो आपको मीनिंग पता चल गया इमोर्टल का। नेक्स्ट बात करते हैं इस हेडफोन की प्राइस के बारे में। अभी इसकी ऑफर प्राइस ओनली 1500 रुपीज है, जो काफी कम है गेमिंग हेडफोन्स के लिए। अगर आपको वीडियो को देखने के बाद इस हेडफोन को परचेस करना है तो लिंक नीचे आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। हेडफोन्स के अंदर आपको ENx टेक्नोलॉजी मिलेगी, जिसमें आपको काफी सुपर साउंड क्वालिटी प्लस आपको डी नॉइजिंग माइक्रोफोन मिलेगा। यहाँ पे आपको गेमिंग फील के लिए पूरा आपको RGB लाइट्स मिल जाएगी। प्लस आप इस हेडफोन को मोबाइल एंड पीसी दोनों के साथ यूज कर सकते हैं। इसको हम पूरा चेकआउट कर लेंगे। सो आप वीडियो को लास्ट तक देखते रहना, वीडियो बहुत ही यूजफुल है, इन्फॉर्मेटिव है। सो वीडियो को आप लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना, साथ में आप बेल आइकन प्रेस करना, जब भी वीडियो अपलोड करो आपको नोटिफिकेशन मिल जाए। और ये हेडफोन आप में से किसी एक का होने वाला है, उसके लिए आपको वीडियो को लाइक करना है, चैनल को सब्सक्राइब करना है, साथ में कमेंट करना है आपको ये हेडफोन क्यों चाहिए, और आप अपना मेल आईडी मेंशन करना मत भूलना, सो मैं वो कांटेक्ट कर पाऊँ और मैं गिव का विनर का अनाउंसमेंट 25 जुलाई को करने वाला हूँ। सो अब थोड़ा वेट कर लेना। नेक्स्ट स्टार्ट करते हैं अनबॉक्सिंग एंड रिव्यू ऑफ बोट इमोर्टल 200 हेडफोन्स। ये रहा बोट इमोर्टल 200 गेमिंग हेडफोन का बॉक्स है। फ्रंट साइड में आपको बोट की ब्रांडिंग, बाजू में इसका आपको मॉडल नेम लिखा मिलता है और नीचे कुछ सारे फीचर्स के बारे में, प्लस पीछे भी आपको सारे फीचर्स के बारे में इन्फॉर्मेशन मिलेगी, जिसको हम पूरा चेकआउट कर लेंगे। नेक्स्ट स्टार्ट करते हैं अनबॉक्सिंग, देखते हैं वो बॉक्स के अंदर क्या क्या मिलता है। अनबॉक्सिंग करते ही सबसे पहले आपको मिलता है वारंटी कार्ड, जिसमें आपको 1 ईयर के लिए वारंटी मिल जाएगी। नेक्स्ट आपको मिलता है यूज़र मैनुअल, जिसकी हमें बिल्कुल भी ज़रूरत है नहीं। और ये रहा हमारा मेन प्रोडक्ट बोट इमोर्टल 200 गेमिंग हेडफोन, जो आपको 3 कलर में अवेलेबल है, ब्लैक, ब्लू एंड रेड। मैंने इसको आपके लिए रेड कलर में ऑर्डर कर दिया है। सबसे पहले हम बात करते हैं डिज़ाइन एंड बिल्ड क्वालिटी के बारे में। इस हेडफोन का वेट 350 ग्राम है, काफ़ी आपको बल्कि डिज़ाइन में आपको हेडफोन मिल जाएगा। बट जब भी आप किसी भी गेमिंग हेडफोन को परचेस करते हो आपको इतना वेट मिनिमम तो मिलता ही है। अगर बात करें मटेरियल क्वालिटी के बारे में, यहाँ पे काफ़ी हाई क्वालिटी प्लास्टिक मटेरियल आपको मिल जाएगा। ऊपर काफ़ी आपको एडजस्टेबल हेड रेस्ट मिलता है, जिसको कितना एडजस्टेबल है, बहुत ही स्मूथ, काफ़ी अच्छे से यहाँ पे वर्क करता है। अगर बात करें ईयरमफ्स के बारे में, यहाँ पे काफ़ी अच्छा सॉफ्ट आपको मेमोरी फोम यहाँ पे मिलता है, जो बहुत ही कुशन, ये काफ़ी कंफर्टेबल है इसको लॉन्ग टाइम तक यूज़ करने के लिए। सामने आपको एक माइक मिलता है जो भी काफ़ी एडजस्टेबल है, यहाँ पे आराम से आप इसको एडजस्ट कर सकते हो। और यहाँ पे ऊपर आपको विंड प्रोटेक्टर भी यहाँ पे आपको मिल जाएगा, जो काफ़ी एक अच्छी बात है। ऊपर आपको बोट की ब्रांडिंग मिलती है, यहाँ पे आपको लेफ्ट एंड राइट आपको लिखा हुआ मिल जाएगा। साथ में बात करते हैं इस ब्रांडेड केबल के बारे में, यहाँ पे काफ़ी तगड़ी क्वालिटी आपको ब्रांडेड केबल मिलता है। इसकी लेंथ 2 मीटर है, तो इसको बहुत ही आराम से अपने मोबाइल या कंप्यूटर के साथ आराम से अटैच करके यूज़ कर सकते हो। अभी हम इसकी RGB लाइट्स को ऑन करते हैं इस तरह से, तो इसको यहाँ पे कनेक्ट करता हूँ, जो मैंने कनेक्ट कर लिया और इसकी RGB लाइट्स ऑन हो गई। देख सकते इसकी RGB ये रही। यहाँ पे आपको पूरी मेटल की केज मिल जाएगी। यहाँ पे अलग अलग लाइट टाइप की आपको लाइट मिलती है और ये लाइट ऑटोमेटिकली अपना कलर चेंज करती है कि दोनों साइड में आपको लाइट मिल जाएगी, जो काफ़ी आपको गेमिंग लुक प्रोवाइड करती है। सो ओवरऑल काफ़ी आपको गुड लुकिंग एंड प्रीमियम आपको हेडफोन्स मिल जाएंगे। सो अभी मैंने इस हेडफोन को पहन लिया, अब आप खुद चेक कर सकते हो आपको कैसा लुक मिलेगा, कैसा फील होगा। जब भी आप इस हेडफोन को यूज़ करते हो तो परचेस करते हो तब मुझे काफ़ी कंफर्टेबल फील मिला है। मैं इसको लास्ट 24 आवर्स से गेमिंग के साथ ट्राई कर, मेरा एक्सपीरियंस काफ़ी अच्छा रहा है। साथ में बात करते हैं कुछ टेक्नोलॉजी के बारे में। यहाँ पे आपको ENx टेक्नोलॉजी मिलेगी, जिसकी वजह से आप इस हेडफोन के ऑडियो ड्राइवर को अपने PC या कंप्यूटर में इंस्टॉल करके आप इसके स्पीकर एंड माइक को कस्टमाइज कर सकते हो, जो आपको ओवरऑल काफ़ी एक्सपीरियंस काफ़ी एनहेंस कर देगा, आपके गेमिंग के एक्सपीरियंस काफ़ी एनहेंस कर देगा। साथ में आपको और एक टेक्नोलॉजी मिली जिसका नाम है 7.1 वर्चुअल ऑडियो साउंड चैनल, जिसमें आपको पूरा 360 डिग्री आपको साउंड एक्सपीरियंस मिलेगा। तो जब भी आप गेमिंग करते हो तो आपके एनिमी के फुट स्टेप का, गन स्टेप का, कोई भी साउंड काफ़ी अच्छा, काफ़ी अच्छी डायरेक्शन के साथ आपको मिलेगा, काफ़ी परफेक्ट आपको डायरेक्शन मिलेगी। पूरा आपको 360 डिग्री आपको साउंड सिस्टम मिल जाएगा, जो कि गेमिंग के लिए काफ़ी हेल्पफुल हो जाएगा। सो अभी हम बात करते हैं साउंड क्वालिटी के बारे में। यहाँ पे आपको हेडफोन के अंदर 50 mm के बहुत ही बड़े आपको ड्राइवर्स मिल जाएंगे, जो काफ़ी आपको हाई क्वालिटी क्लियर साउंड डिलीवर करते हैं। मैंने इसको हर टाइप के सॉन्ग के साथ ट्राई किया, मेरा एक्सपीरियंस काफ़ी अच्छा रहा है। इंस्ट्रूमेंटल वो काफ़ी क्लियर सुनाई देते हैं। अगर बात करें बेस के बारे में, इसमें काफ़ी आपको डीप एंड बैलेंस बेस मिल जाएगा, जिसको आप अपने PC की वजह से पूरा कस्टमाइज कर सकते हो, आपकी काफ़ी अच्छा ऑप्शन है। साथ में बात करते हैं माइक के बारे में, यहाँ पे आपको डी नॉइजिंग आपको माइक मिलेगा। और अभी आप जो आवाज़ सुने पूरा इस माइक से मैं रिकॉर्ड कर रहा हूँ, देखो अभी यहाँ पे कनेक्ट है मेरे कैमरे के साथ, यहाँ पे लाइट भी ऑन है।
सो आपके लिए कंफर्म हो जाएगा मैं इससे रिकॉर्ड कर रहा हूँ। आप पूछ चेक कर सकते हो इसकी माइक की क्वालिटी कैसी है, काफ़ी आपको अच्छी क्वालिटी मिल जाएगी। जब भी आप लाइव स्ट्रीमिंग करोगे तो भी वो काफ़ी अच्छा आपको साउंड क्वालिटी मिलता है। सो आप इस हेडफोन को गेमिंग के साथ म्यूजिक एंड कॉलिंग के लिए परचेस कर सकते हो। सो अभी टाइम आ गया इस ईयरफोन को गेमिंग के साथ एक्सपीरियंस करने का। इस ईयरफोन को आप दो तरीके से यूज कर सकते हो। एक, इसको आप अपने पीसी लैपटॉप के साथ सीधा यूएसबी केबल से कनेक्ट करके आप सीधा यूज कर सकते हो, काफी इजी प्रोसेस है। एंड दूसरा, आप इस ईयरफोन को अपने मोबाइल फोन के साथ भी कनेक्ट कर सकते हो। उसके लिए सिंपली आपको इस टाइप का ओटीजी परचेस करना है। ये टाइप सी वाला ओटीजी है, यहाँ पे यूएसबी केबल सीधा यहाँ पे इंसर्ट करना है इस तरह से, और ये वाला जो पार्ट है टाइप सी वाला अपने आपको अपने फोन के टाइप सी पोर्ट में इंस्टॉल करना है। पूरा हेडफोन काम करना स्टार्ट हो जाएगा। मेरे पास तो टाइप सी वाला पोर्ट, इसलिए मैंने टाइप सी ओटीजी को परचेस किया है। अगर आपके पास एप्पल का डिवाइस है तो आपको लाइटनिंग ओटीजी को परचेस करना है, और अगर आपके पास माइक्रो यूएसबी वाला कोई पुराना फोन है तो आपको माइक्रो यूएसबी ओटीजी को परचेस करना है, और इस तरह से इंसर्ट करके सीधा यूज कर पाओगे। और तीनों ओटीजी को परचेस करने की लिंक नीचे आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, सो आगे सीधा परचेस कर लेना। सो नेक्स्ट आपका गेमिंग एक्सपीरियंस इस ईयरफोन के साथ कैसा रहता है। सो अभी मैंने यहाँ पे इस ईयरफोन को हमारे फ़ोन के साथ कनेक्ट किया। ये रहा इसका टाइप सी पोर्ट से इसको मैंने कनेक्ट कर लिया। ये रहा इसका माइक यहाँ पे अटैच किया, तो पूरा को पता चल जाए कि इसके साउंड क्वालिटी कैसी है, कितना आपको लैग मिलता है, कैसा आपको ठीक सी साउंड मिलेगा, सब आप चेक करना खुद से। सब चेक करने को इसको मैं शूट कर रहा हूँ। आपको साउंड लैग चेक करना, कितना साउंड लैग आपको मिलता है। वो बहुत ही माइनर आपको साउंड लैग मिलेगा। यहाँ पे आप 360 साउंड को एक बार चेक करना। ये रहा हमारा टीममेट है, इसका भी आपको फुट स्टेप आप सुनना आपको पता चल जाएगा। मेरा एक्सपीरियंस काफ़ी अच्छा रहा है, काफ़ी आपको बहुत ही डीप साउंड आता है। इतना को पता नहीं चलेगा, बट जब भी इसको आप रियल टाइम यूज़ करते आपको बहुत ही सुपर्ब एक्सपीरियंस मिलता है। यहाँ पे कोई भी प्लेयर आ गया, ये मार रहा है हमारा प्लेयर, कितने कहाँ है, ये रहा देखो। आपको पूरा डायरेक्शन यहाँ पे पता चल जाएगा, एनिमी कहाँ है, कैसे, सब आपको पता चल जाएगा। सो ओवरऑल मेरी हिसाब से आपको सुपर्ब साउंड क्वालिटी मिलती है, पूरा आपको बहुत ही अच्छा गेमिंग एक्सपीरियंस मिलता है, काफ़ी अच्छा है। मैं तो अभी खेलने लगा हूँ, मेरा ध्यान वीडियो से चला गया है। सो अगर आपको कोई अच्छा सा गेमिंग हेडफोन परचेस करना है, आपका बजट 1500 रुपीज़ के आसपास के, सो आप डेफिनेटली कंसिडर कर सकते हो। काफ़ी कम आपको साउंड लैग मिलेगा, काफ़ी अच्छी साउंड क्वालिटी मिलेगी, काफ़ी अच्छी आपको टेक्नोलॉजी मिलेगी, सब आपको मिल जाएगी इसके अंदर। सब इसको मैं ऑफ कर रहा हूँ। सो अभी आपको बोट इमोर्टल 200 के बारे में सारी इन्फॉर्मेशन मिल गई। और आपका बजट 1500 रुपीज़ के आसपास का है तो आपके लिए परफेक्ट हो, इससे आपकी सारे नीड्स फुलफिल हो जाएगी। और इस हेडफोन को परचेस करने के लिंक नीचे आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, वहाँ से सीधा परचेस कर सकते हो। और वीडियो आपको यूजफुल लगाओ, इन्फॉर्मेटिव लगा वीडियो को आप लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना। अगर सब्सक्राइब कर ले तो मिलते हैं अगले वीडियो में।